गया रे, हो गया मेरा तो सारा काम रे। काजू काजू जल्दी दरवाजा खोलो। इन लोगों को अगर अंदर ले लिया तो मुझे फिर से पोछा लगाना पड़ेगा। आइडिया। भाभी जल्दी खोलो, बहुत भीगे हम लोग। हाँ हाँ देवर जी, मैं खोलती हूँ दरवाजा। अरे बाबू नहीं खुल रहा है दरवाजा। यार बेबी जल्दी ट्राई करो यार। नहीं खुल रहा है बाबू दरवाजा। रुको रुको, मैं कुछ ट्राई करती हूँ। यार बेबी जल्दी खोलो यार, बहुत ठंड लग रही है अब। हाँ बाबू नहीं खुल रहा है, गेट नहीं खुल रहा है। भाभी अरे नहीं खुल रहा है देवर जी, नहीं खुल रहा है। खोलो काजू। नहीं खुल रहा है बाबू। हाँ, सूख गया।